के अंदर वैध रूप से नागरिकता प्रदान करने के लिए ये संशोधन किया गया है और इसके अंदर 2014 से जितने भी आए हैं सबको नागरिकता प्रदान करना निश्चय लिया गया है। केवल समय अवधि बताई गई है, पहले 11 साल 6 साल और इसके अंदर क्योंकि हमारे देश का बंटवारा धर्म के आधार पर हुआ था तो धार्मिक रूप से जो पीड़ित पक्ष है उनको संरक्षण देने के लिए नेहरू जी और लियाकत जी के समझौते 1950 के अंदर ये निश्चय किया गया था कि जो एक दूसरे देश के अंदर धर्म के आधार पर अलग संख्यक को प्रताड़ित किया जाएगा उनके लिए दूसरे देश को पनाह देने का कानून बनाया जाएगा और अपने देश स्वतंत्र भारत हो चाहे पाकिस्तान हो वो उनको अपने यहाँ संरक्षण देगा, नागरिकता प्रदान करेगा। पाकिस्तान ने हमेशा इसका उल्लंघन किया। कश्मीर के अंदर आप देखेंगे कि जब तक धारा 377 लागू थी तो केवल कश्मीर के अंदर पाकिस्तानी मुसलमान को तो नागरिकता मिलती थी लेकिन हिंदुस्तानी मुसलमान को कश्मीर में भी नागरिकता नहीं दी जाती। इस कानून के द्वारा सभी वंचित जो हमारे भाई बंटवारे के बाद रह गए थे जो वहाँ लगातार प्रताड़ित किए गए हैं, जैसा कि अब 23% से ऊपर जनसंख्या हिंदुओं की पाकिस्तान में थी, आज मात्र 3% रहेगी। इसी प्रकार 20 से घट करके बांग्लादेश के अंदर भी आज 2 के करीब रहेगी। तो कहीं न कहीं प्रताड़ित किए गए उनको संरक्षण देने के लिए संशोधन किया गया, जनता को जागरूक करने हम